नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू एक्शन स्टडी पॉइंट। मैं हूं सौरभ शुक्ला। दोस्तों, आप लोग का काफ़ी कमेंट आ रहा था कि जो टाइपिंग से संबंधित एक वीडियो बनाया जाए। तो दोस्तों, काफ़ी लोग कह रहे थे कि फिंगर का जो है पोजीशन क्या होना चाहिए जो है टाइपिंग करते समय, यानी कि कौन सी उंगली से कौन सा बटन दबाना है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बेसिक पार्ट देखने वाले हैं कि टाइपिंग का शुरुआत जो है हमें कैसे करना चाहिए। इसमें हम ये जानने वाले हैं कि किस बटन से, यानी कि आप किस उंगली से कौन सा बटन प्रेस करेंगे, और जो टाइपिंग का कीबोर्ड है उसकी बेसिक नॉलेज जो है आज हम जानने वाले हैं। तो वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा, इससे जो है आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी और आप जो टाइपिंग का स्पीड जो है अपना इंप्रूव कर पाएंगे। तो दोस्तों, हम सबसे पहले बात करते हैं कि टाइपिंग करते समय आपका पहले जो हाथ होना चाहिए, देखिए यहाँ पर ASDF और JKL, जो ये वाला हमारा लाइन होता है, आप देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है ASDFGHJKL और यहाँ पर सेमीकोलन है। तो इस लाइन को हम बोलते हैं होम रो। अब देखिए, इसको आप याद रखना कि इस बीच वाला लाइन को होम रो क्यों बोलते हैं। देखिए, तो हमारा जो उंगली होता है, आप देखिए F यहाँ पर है और यहाँ पर J है। तो हमारे जो ये वाली उंगली है वो F पर होना चाहिए, और जो हमारी ये वाली उंगली है वो हमारा J पर होना चाहिए। तो छोटी उंगली A पर, दूसरी वाली S पर, तीसरी वाली हो जाएगी हमारी D पर और चौथी वाली F पर। तो इस प्रकार से आपका ASDF ये आ जाएगा। और हमारा जो दाहिना हाथ है वहाँ से आपका पहला उंगली जो है J पर होना चाहिए, दूसरा K पर होना चाहिए, तीसरा L पर, और छोटी वाली उंगली जो है सेमी कॉलन, जो हमारा ये वाला पार्ट है वो सेमी कॉलन है, तो ये होना चाहिए। तो इसे हम कहते हैं होम रो। अब इसे हम होम रो क्यों कहते हैं, देखिए आप कहीं पर भी जब टाइपिंग करते हैं, मान लीजिए कि आपका उंगली ये है, आप इससे यू टाइप करते हैं या फिर इससे आप 7 या 8 टाइप करते हैं, तो वापस आपको ये उंगली वापस जे पर ही लाना होगा। यानी कि आप कोई भी टाइपिंग करिए, आप अगर यहाँ पर एंटर दबाते हैं या फिर कोई नंबर दबाते हैं तो वापस आपको हाथ जो है इसीलिए यहाँ पर लाना पड़ता है। यानी कि हम कोई भी नंबर टाइप करेंगे घूम फिर के वापस यहीं पर आएंगे, इसलिए जो है इस रो को हम होम रो कहते हैं। जो ऊपर वाला हमारा रो होता है ये वाला QWERTYUIOP, और ये हमारा ब्रैकेट दिया हुआ है, तो इस लाइन को हम बोलते हैं अपर रो, जो ऊपर वाला रो है। और होम रो के नीचे वाले को हम बॉटम रो या फिर लोअर रो जो है कहते हैं, या डाउन रो आप कह सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि आपका जो है टाइपिंग के लिए उंगली जो है कौन सी उंगली से कौन सा बटन आपको प्रेस करना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि होम रो की। तो होम रो पर हमने अभी आपको बताया, सबसे पहला आपका होना चाहिए कि आपको उंगली जो है आपको कीबोर्ड के सहारे नहीं रखना है। उंगली थोड़ा आपका उठा होना चाहिए ताकि जो है आप अपना हाथ कहीं भी आसानी से ले जा सकें। तो उंगली जो है आपका कीबोर्ड के सहारे नहीं होना चाहिए, आपको थोड़ा उंगली उठा के रखना होगा। तो अब सबसे पहले हम बात करते हैं होम रो की। आप प्रयास ये करिए कि आप बटन को सारे याद कर लीजिए और जो है कंप्यूटर की स्क्रीन पर देख कर टाइपिंग करना। देखिए, कीबोर्ड पर देख के अगर आप टाइपिंग करेंगे तो आपकी स्पीड नहीं बन पाएगी, इसलिए आपको सारा बटन माइंड में याद होना चाहिए। तो देखिए, अगर हम होम रो की बात करें, अभी हमने बात किया कि आपका जो छोटी उंगली है वहाँ से आपको ए दबाना है, और इससे हमारा कौन कौन सी उंगली दबेगा, इससे हमें छोटी उंगली से 1 और Q दबाना है। तो देखिए, इससे क्या हो जाएगा, आपका 1 हो गया, Q हो गया, A हो गया, और शिफ्ट और कंट्रोल, ये जो चारों बटन आपके हो जाएंगे, ये छोटी वाली उंगली से जो है आपके दबाने होंगे। जैसे कि आपका ए यहाँ से हो जाएगा, Q हो जाएगा, 1 हो जाएगा, इसके बाद शिफ्ट हो जाएगा और कंट्रोल। तो ये चार जो बटन है आपको छोटी वाली उंगली से जो है दबाना पड़ेगा। 1, Q, A, शिफ्ट और कंट्रोल, ये आपका छोटी उंगली से हो गया। अब बात करते हैं यहाँ से जो सेकेंड, जिसको हम बोलते हैं रिंग फिंगर जो हमारी होती है। तो इससे आपको कौन कौन सा बटन प्रेस करना है, देखिए इससे आपको दबाना है, पहले तो S हो जाएगा, S के ऊपर आपका W हो जाएगा, और जो हमारा नंबर 2 होता है वो आपको इससे दबाना है। तो आपका 2 हो जाएगा, W हो जाएगा, S हो जाएगा और Z हो जाएगा। ये जो चार बटन है आपको सेकंड वाली रो, यानी कि जो हमारी रिंग फिंगर होती है, इससे आपको दबाना है। अब तीसरा आता है हमारी जो मिडिल वाली फिंगर होती है, इससे आपको जो है D प्रेस करना है, D, इससे आपका D हो जाएगा, इसके ऊपर आपका E हो जाएगा, और 3 नंबर जो है आपको इसी उंगली से दबाना है। इसके अलावा जो है आपका X भी जो है इसी उंगली से दबेगा। तो D हो गया, E हो गया, 3 हो गया, इसके अलावा X जो हो गया आपका इस वाले उंगली से दबेगा। अब बात करते हैं आपकी जो पहली उंगली होती है, जिसे हम तर्जनी बोलते हैं। तो देखिए, F जो हमको इससे दबाना है, R हमको इससे दबाना है, देखिए F हो जाएगा आपका, और G, F और G दोनों आपको इसी उंगली से दबाना है। इसके अलावा R और T भी जो है आपको इसी उंगली से दबाना है। इसके अलावा 4 और 5 जो है आपको इस उंगली से दबाना है। इसके अलावा देखिए 4, 5 हो गया,
RT हो गया, FG हो गया, इसके अलावा CV। तो ये आपको जो है इसी से दबाना। देखिए आपको अगर आपका उंगली यहाँ पर रहेगा तो अगर आप R दबाते हैं तो वापस आपको F पे आना है, G दबाने के बाद फिर वापस F पे आ जाना है, T दबाते हैं तो भी आपको वापस F पे आ जाना है, C दबा के वापस F पे, उसी प्रकार V दबा के भी जो है आपको वापस F पे आ जाना है। तो ये आपका इधर का जो है आपका हो गया लेफ्ट जो है हैंड का पूरा। अब आते हैं हम राइट हैंड की तरफ, दाहिने हाथ से आपको क्या क्या दबाना है। तो हम सबसे पहले बात करते हैं अपनी पहली उंगली की, इस उंगली की बात करते हैं कि आपको इस उंगली से कौन कौन सा बटन प्रेस करना है। तो देखिए आपको यहाँ पर आप कोई भी कीबोर्ड अगर लेते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा नुकीला रहता है ताकि आप जान पाएँ कि आपकी उंगली कहाँ पे लगानी है। जे पर एक नुकीला पार्ट निकला होता है थोड़ा सा, और एफ पे जो नुकीला पार्ट निकला होता है। अगर आप देखें तो यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए एफ पे जो है यहाँ पर थोड़ा सा नुकीला पार्ट है ताकि आप पहचान पाएँ कि आपको वापस यहीं पर आना है। और उसी प्रकार जे अगर देखें तो जे पे देखिए नुकीला सा पार्ट निकला है ताकि आप बिना देखे जो है वापस इसी बटन पे वापस आ जाएं। तो हमारी पहली उंगली से जे को प्रेस करना है, जे हो जाएगा आपका यहाँ से। एच भी जो है आपको इसी से दबाना है, जे हो जाएगा, एच हो जाएगा। इसके अलावा यू और वाई जो है आपको इस उंगली से दबाना है, यू और वाई। इसके अलावा 7 और 6 जो है आपको इस उंगली से दबाना है। तो 6 7 हो जाएगा, वाई यू हो जाएगा, एच और जे आपको इसी उंगली से दबाना है। इसके अलावा बी और एन जो है आपको इस उंगली से दबाना है, आप इसको नोट भी कर सकते हैं। अब आते हैं बीच वाली उंगली, तो इससे आपको क्या दबाना है, पहले तो आपका ये उंगली के पे होना चाहिए, के पे होना चाहिए। इससे आपको आई दबाना है और इससे आपको 8 दबाना है। आपका उंगली ऐसे रहेगा तो इससे आपको जो है ऐसे आप आई दबा सकते हैं, फिर आप 8 दबा सकते हैं इस उंगली से। नीचे अगर हम देखें तो आपका एम भी जो है इसी उंगली से दबाना है, तो एम, के, आई और 8 जो है आपका बीच वाले उंगली से दबाना है। अब आते हैं आपकी छोटी उंगली लास्ट वाली जो होती है हमारी, तो इससे क्या करना है, आपका एल हो गया यहाँ से। देखिए हमारी जो तीसरी उंगली होती है इससे एल को दबाना है, ओ को दबाना है, 9 को दबाना है, एल ओ 9। और नीचे जो कॉमा वाला पार्ट ये होता है, कॉमा वाला पार्ट, इससे इसको जो है आपको इस वाली उंगली से दबाना है। अब बात करते हैं छोटी उंगली की, तो छोटी उंगली आपकी जो होती है सेमी कॉलन पे रहती है। सेमी कॉलन मतलब जो पी के नीचे वाला पार्ट है इसको हम सेमी कॉलन कहते हैं। आप इसको देख सकते हैं, जो पी के नीचे वाला पार्ट है इसको हम सेमी कॉलन कहते हैं। इससे आपको जो है सेमी कॉलन दबाना है, पी दबाना है और 0 दबाना है। छोटी उंगली से सेमी कॉलन, पी और 0 दबाना है। और सेमी कॉलन के नीचे जो आपका जो है फुल स्टॉप वाला है बटन, ये भी जो है आपको छोटी उंगली से ही दबाना है। तो आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे, पहले आप प्रैक्टिस करिए उंगली से कि बटन को याद करने की। ए एस, देखिए आप यहाँ से साफ साफ देख लीजिए, ए एस डी एफ, ए एस डी एफ। फिर आपको देखिए इसमें बाएं हाथ के अंगूठे का यूज़ कभी नहीं करना है आपको, बाएं हाथ के अंगूठे का यूज़ में नहीं होता है, केवल 9 उंगली का प्रयोग होता है टाइपिंग करते समय। तो बाएं हाथ के अंगूठे का प्रयोग आपको नहीं करना है। स्पेस आपको दाहिने हाथ के अंगूठे से दबाना है, तो दाहिने हाथ के अंगूठे से आपका स्पेस दबाना है। तो ऐसे आपको प्रैक्टिस करना है, ए एस डी एफ आपका स्पेस बार, फिर सेमी कॉलन जे के एल, सेमी कॉलन एल के जे, ए एस डी एफ स्पेस बार, सेमी कॉलन एल के जे। तो आपको ये उंगली जो है याद करना है ऐसे ऐसे करके, और किस उंगली से कौन सा बटन दोस्तों दबाना है यहाँ आपने पूरा देख लिया। और इसी अगर हम छोटी उंगली की बात करें तो देखिए सेमी कॉलन हो जाएगा, पी हो जाएगा, 0 हो जाएगा और इसके नीचे फुल स्टॉप जो है आपको छोटी उंगली दबाना है। इसके अलावा जो इधर का शिफ्ट है, ये शिफ्ट वाला बटन, इधर का कंट्रोल वाला बटन और जो एंटर वाला बटन है आपको ये छोटी उंगली से दबाना है। तो अगर आपको सारे की याद हो जाएंगे आपकी उंगली पे तो आपकी स्पीड जो है काफ़ी अच्छी हो जाएगी और आपको जो है कीबोर्ड बिना देखे जो है टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। और अगर दोस्तों इसमें अगर आपको कोई भी अभी कन्फ्यूज़न है कि किस उंगली से कौन सा बटन प्रेस करना है तो आप जो है इसको जो है आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप टाइपिंग संबंधित और वीडियो चाहते हैं तो ज़रूर बताइएगा, यदि कोई प्रश्न है तो ज़रूर पूछिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।